गाइस, आप लोगों ने अक्सर अपनी उंगलियों को चटकाया तो होगा ही। तो आप लोगों ने एक चीज नोटिस करी होगी कि जब भी हम लोग अपनी उंगलियों को चटकाते हैं तो हमारी उंगलियों में से कुछ आवाज आती है। आखिर वो आवाज किस चीज की होती है और वो आवाज आती ही क्यों है? हमारे जो जॉइंट्स होते हैं उसमें एक तरीके का लुब्रिकेंट पाया जाता है जिसको साइंस की भाषा में साइनोवियल फ्लूइड बोला जाता है, जो कि एक तरीके का मोटर ऑयल की तरीके से वर्क करता है, क्योंकि वो फ्रिक्शन को कम करता है और हमारे जॉइंट्स में कार्टिलेज होता है उसको भी प्रिजर्व करता है। जो हमारा साइनोवियल फ्लूइड होता है उसमें कई तरीके की गैसेज होती हैं, जैसे कि ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड एंड नाइट्रोजन। तो जब भी हम लोग अपनी उंगलियों को चटकाते हैं तब जो आवाज आती है वो नाइट्रोजन बबल्स की होती है, जो कि हमारे साइनोवियल फ्लूइड्स में प्रेजेंट होते हैं। और एक बार अपनी उंगलियों को चटकाने के बाद जो नाइट्रोजन बबल्स होते हैं वो लगभग 20 मिनट के बाद रिपेयर हो पाते हैं, इसीलिए एक बार उंगली चटकाने के बाद 20 मिनट बाद ही उंगली चटकाने पर वो आवाज आती है। और ज्यादातर लोग अपनी उंगलियों को चटकाते इसलिए भी हैं क्योंकि उनको रिलैक्स फील होता है, लेकिन ये हमारा केवल एक फिजियोलॉजिकल माइंडसेट है। लेकिन फिजिकली इससे कोई भी बेनिफिट नहीं होता है, हमें फिजिकली कोई रिलैक्स फील नहीं होता है।